हाय गाइस, दिस इज आशीष एंड वेलकम टू द अनदर वीडियो। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग अपने F&D के होम थिएटर की, जो कि मैंने कल रात को फ्लिपकार्ट से खरीदा था और सुबह मुझे आज ये डिलीवर्ड हो चुका है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, क्योंकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो लेट्स स्टार्ट द अनबॉक्सिंग। तो ये इस पैकिंग में हमारे पास आज डिलीवर्ड हुआ है। ये देख सकते हैं, ये फ्लिपकार्ट की ब्रांडिंग हो रखी है और ये हमारा लेबल है। तो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं अब। तो ये देख सकते हो, इनक्रेडिबल साउंड एक्सपीरियंस इट्स नाउ, और 3500 वॉट PMPO है और इसका A110 सीरीज़ है। ये 2.1 कंप्यूटर मल्टीपल स्पीकर है और डीप बेस है, इजी ऑफ यूज़ है, एनर्जी सेवर है। तो ये हमारा ऊपर और इस बॉक्स के अंदर कुछ नहीं, खाली है। और इसके साथ हमें एक ऑक्स केबल मिली है, जो कि हम अपने लैपटॉप या मोबाइल वगैरह से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं इसको। और इसकी फिनिशिंग देख सकते हो आप, कितनी प्रीमियम एंड हाई क्वालिटी की है। ये आपको एक वॉल्यूम बटन वॉल्यूम सेट करने के लिए दे रखा है और एक आपको ये बेस के लिए दे रखा है। ये आपकी ऑडियो इनपुट है दोनों और एक ऑडियो आउटपुट, और ये पावर ऑन एंड ऑफ का स्विच है। और ये आपकी एक पावर केबल है, जो कि आप अपने स्विच पे लगा के इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये कम से कम 2 मीटर तक है ये केबल की लेंथ, सो जो कि बहुत अच्छा है। और यहाँ पर F&D का यहाँ पर मॉडल नंबर A110 लिखा हुआ है और आपको ये कितने वॉट का इसमें यूसेजल चीज़ें दे रखी है, और आपका ये QR कोड और बाकी सारी चीज़ें तो बहुत बेस्ट है। सो गाइस, ये हमने अपना सेटअप कर दिया है स्पीकर को जहाँ पर हमें सेट करना था, और ये मेरा सेकेंडरी फ़ोन है। इसमें हम प्ले करेंगे म्यूज़िक और इसकी साउंड क्वालिटी फिर चेक करेंगे कि कैसा एक्सपीरियंस है इसके साथ। सो इसका ये साउंड, यहाँ से आप वॉल्यूम इसको बेस की आवाज़ से देख सकते हो आप। सो इसी के साथ वीडियो करते हैं स्टॉप, एंड तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।